हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। वेलकम टू बैक माय चैनल। तो दोस्तों, आज मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि मैंने जो रेड रोस्टर एग्जॉस्ट मंगवाया था और मैंने उसकी प्रॉपर फिटिंग कर दी है। आप देखिए किस तरह से मैंने फिटिंग की है उसकी, बिल्कुल जेन्युइन लग रही है। देखिए दोस्तों, ये देखिए यहाँ से, ये बिल्कुल जेन्युइन फिटिंग। ये रहा हमारा रेड रोस्टर एग्जॉस्ट। ठीक है दोस्तों, ये इसका लुक आया निकल के जेन्युइन बिल्कुल। ये देखो, साइड प्रोफाइल दिखाता हूँ आपको। ये देखो, और इसी बैक साइड से दिखाता हूँ। ये देखो दोस्तों, अभी इसका डीवी कलर निकाला हुआ है। हाँ, विदाउट डीवी कलर ही राइड हो रही है इसकी। तो ये ओवरव्यू, ये बाइक का पीछे से लुक देखो, कितना टेस्ट लग रहा है। साइड से देखो, लग रहा है ना दोस्तों, बिल्कुल स्पोर्टी लुक। और रेड रोस्टर का जो स्टिकर था वो मैंने यहाँ पर लगा दिया। और जो इसमें कीचेन आई थी, वो कीचेन भी देखो मैंने यहाँ पर इंस्टॉल किया दोस्तों। ये देखो कीचेन को, लग रही है बेस्ट दोस्तों। तो कमेंट करके बताओ कैसा लगा रेड रोस्टर, और मैं इसका साउंड सुनाता हूँ भी आपको। तो चलिए दोस्तों, इसका मैं आपको साउंड सुनाता हूँ।